गुड इवनिंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो वी आर प्रिपेयरिंग फॉर SBI जूनियर एसोसिएट एग्जामिनेशन एंड इनिशियली आई एम गिविंग यू 2 डेज टाइम टेबल एंड देन वी विल कन्वर्टेड इट टू डेली टाइम टेबल ग्रेजुअली. सो इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस टाइम टेबल फॉर टुमारो, दैट इज 23rd एंड 24th ऑफ दिस मंथ. वी हैव ऑलरेडी कवर्ड 2 mock tests of 2022. So tomorrow you can cover the mock test number 3. Link of this mock test is available in description and comment column. Click the link, register, take annual plan along with topic test, along with sectional mock test and apply coupon code AA03 to have 10% off. You can buy these plans through SmartKida app also. Download the app, select these plans and apply coupon code AA03 to have 10% off. So we will be covering 15 mocks of 2022 and 15 mocks of 2023 that will ensure our in-depth preparation for the exam. So after attempting the full-length mock test, identify weak topics and make a list of weak topics subject-wise. Then divide your day into 4 parts, 2 hours for English, 2 hours for quant, 2 hours for reasoning, and 2 hours for current affair, banking, etc. Now in these 2 hours of English, quant and reasoning, you will be attempting topic test as well as sectional mock test of your weak topics. That will help you to improve the weakness in these subjects, these topics, and you can strengthen these topics. Now, overall, when we prepare for SBI Junior Associate, the systematic and persistent approach can fetch you good result. Current affair, I have suggested you 2 sources. Link is there. Click the link. You will land up on the app. Download the app. Take 2023 plan. Apply coupon code AA03. You will have 10% off. This is a cloud affair source. Very good source. Once you opt for 1 year plan, you will be getting current affair for next 13 months as well as preceding periods. So this is very good source. Daily, weekly, monthly PDF you are having, read from there. Second good source is SmartKida current affair mock drill. This you can buy from the SmartKida app also or mock test link. Take 2023 plan, apply coupon code AA03, you will have 10% off and access to 1 year current affair from date of subscription, also from 2021 onwards. So previous current affair is also available and future current affair is also available to you. So read as much as current affair you can. Minimum 6 months current affair from the date of examination must be read. And if you can cover more, it is always useful. For banking, finance and economics, I have given you 3 playlists. Banking, finance, economics, current affair on banking, finance, economics and banking quiz. Watch these videos. Make notes of these videos. This is going to help you in static questions, current affair questions from banking field. Banking knowledge helps you to have very good marks in general awareness, because general awareness questions may include direct or indirect questions on banking also. So systematic, persistent preparation can help you to crack SBI Junior Associate exam. It is a very good opportunity, and most of the exams of this year is already over. Now this is one of the available opportunity. You must crack it. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. SBI Junior Associate exam की हम तैयारी कर रहे हैं. Already हमने 2 mock tests खत्म कर लिए हैं. अब हम तीसरे mock test की तरफ बढ़ेंगे. अभी जो भी हम वीडियो डाल रहे हैं, इसमें 2 दिन का मैं टाइम टेबल आपको दे रहा हूँ. उसके बाद धीरे धीरे हम इसको डेली टाइम टेबल में कन्वर्ट करेंगे. ये जो टाइम टेबल है आपका 23 और 24 तारीख के लिए, इसमें एक तो फुल लेंथ मॉक टेस्ट आपको करना है और बाकी टाइम में अपने वीक टॉपिक्स पे फोकस करना है टॉपिक टेस्ट और सेक्शनल मॉक टेस्ट के थ्रू. तो आप क्या करेंगे, आप मॉक टेस्ट नंबर 3 2022 का अटेम्प्ट करेंगे. टोटल 15 mock tests हम 2022 के करेंगे और 15 ही 2023 के करेंगे अपनी तैयारी के अंदर. मॉक टेस्ट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में दे दिया है. इस लिंक को क्लिक करेंगे, रजिस्टर करेंगे, एनुअल प्लान ले लेंगे, साथ में टॉपिक टेस्ट ले लेंगे, साथ में सेक्शनल मॉक टेस्ट ले लेंगे,
और कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। स्मार्ट कीड़ा ऐप से भी आप ले सकते हैं, ऐप को डाउनलोड कर लेंगे, तीनों प्लान्स को सेलेक्ट कर लेंगे और कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। अब जैसे ही आप फुल लेंथ मॉक टेस्ट करते हैं तो कुछ आंसर तो आपके ठीक हो जाते हैं, कुछ आंसर आप नहीं दे पा रहे हैं और कुछ आंसर आपके गलत हो रहे हैं। जो जो आंसर आपके गलत हो रहे हैं या जो आप क्वेश्चंस का आप आंसर नहीं दे पा रहे हैं, उन टॉपिक्स को आप नोट करिए, सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज लिस्ट बनाइए। और ये जो आपकी सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज लिस्ट है, ये आपको मदद करेगी इन टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग करने में। इसके बाद आप अपने दिन को चार हिस्सों में बांट लीजिए, 2 घंटे इंग्लिश, 2 घंटे क्वांट, 2 घंटे रीजनिंग, 2 घंटे बैंकिंग एंड करंट अफेयर। अभी जो 2-2 घंटे आपने इंग्लिश क्वांट और रीजनिंग को दिए हैं, इसके अंदर टॉपिक टेस्ट अटैम्प्ट करिए, सेक्शनल मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करिए और उन सब टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग कन्वर्ट करिए जो वीक है, क्योंकि टॉपिक टेस्ट के जरिए आप इन टॉपिक्स को अपना स्ट्रेंथन कर सकते हैं। तो इस तरीके से धीरे धीरे आप आगे बढ़ते जाएंगे, अपने वीक टॉपिक्स को स्ट्रॉन्ग करते जाएंगे तो आपके अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। करंट अफेयर के लिए 2 सोर्स मैंने आपको सजेस्ट किए हैं, उसका लिंक दिया है, उस लिंक को क्लिक करेंगे, एक ऐप पे पहुंचेंगे, ऐप को डाउनलोड करेंगे, 2023 का प्लान ले लेंगे, कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अगले 13 महीने तक ये करंट अफेयर मिलेगी और पिछली भी सारी मिल गई, और ये जो आपके पास डेली वीकली मंथली PDFs आ गए, यहाँ से आप मैक्सिमम कवरेज करेंगे। दूसरा अच्छा सोर्स है स्मार्ट कीड़ा का करंट अफेयर मॉक ड्रिल, उसका लिंक आपको मैंने दे दिया है, जो भी मॉक टेस्ट का लिंक है सेम लिंक है उसका, स्मार्ट कीड़ा ऐप से भी आप ले सकते हैं, वहाँ भी 2023 का प्लान ले लेंगे, कूपन कोड लगाएंगे AA03, 10% ऑफ आ जाएगा। यहाँ भी आपको अगले 12 महीने की करंट अफेयर मिलेगी और 2021 ऑनवर्ड्स भी सारी मिलेगी। तो इसको अधिक से अधिक करंट अफेयर कवर करनी है, कम से कम 6 महीने की करंट अफेयर तो हमें करनी ही पड़ती है एग्जाम डेट से पहले की। तो अगर रेगुलर बेसिस पे अभी से अभी करते जाएंगे तो आपको काफ़ी मदद मिल जाएगी। इसके बाद है बैंकिंग फाइनेंस इकोनॉमिक्स, उसके लिए 3 प्लेलिस्ट मैंने आपको दी है, थोड़ी थोड़ी वीडियोस रोज देखिए, 10-15 वीडियो रोज की देख लीजिए। ये जो स्टैटिक क्वेश्चन होते हैं बैंकिंग के, डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं बैंकिंग के, उनको आप हैंडल कर पाते हैं अगर आपकी बैंकिंग की नॉलेज होती है। तो कोई भी एग्ज़ाम अगर हमें क्रैक करना है और हम उसके लिए कंसिस्टेंट तैयारी करते हैं, सिस्टमेटिक तैयारी करते हैं, परसिस्टेंट तैयारी करते हैं, तो हम उसके अंदर कामयाबी पाते हैं। और हमेशा अपनी कमियों को ढूंढना, उन कमियों को फोकस में लेना, उन कमियों पे काम करना, उसी से हमारी निरंतर इम्प्रूवमेंट आती है और हम कट ऑफ को पार कर पाते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल।